शर्मा क्यों रहे हो हैं? मारा मैंने कभी तुमको? खाना खिला रहा हूँ, पानी पिला रहा हूँ, इतनी गर्मी में छाया दे रहा हूँ, फिर भी तुम शर्मा के देख मुंडी झुका रहा है। पंख तोड़ के आ गया घर। बताओ मैं कैसे ठीक करूँ तेरे को? चल भी नहीं रहा है, कैसे बचेगा? बता, जल्दी बता। और कोने में चिपक के बैठ जाता है हमेशा। चल खेल चल। चिपकने की बीमारी। चिपकने की बीमारी हो गई है क्या? चलो दौड़ो, दौड़ो बच्चे।